अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है वो मदर्स के लिए है, क्योंकि अब मौसम जो है वो चेंज हो रहा है। तो जब मौसम चेंज होता है तो फ़ीवर, कोल्ड, काफ़ी ये चीज़ें सबसे पहले आती हैं। और ख़ास तौर पर छोटे बेबीज़ जो है ना वो इस चीज़ से बहुत जल्दी इफ़ेक्ट होते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ वो टिप्स शेयर करने लगी हूँ जो कि मैं ख़ुद अपने बच्चों के लिए यूज़ करती हूँ, और उनके बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं। और 80% तक जो है ना वो बेबी को रिलीफ़ देता है। मेडिसिन तो हम यूज़ करते ही करते हैं, और मेडिसिन मैं ये नहीं कह रही कि आप मेडिसिन यूज़ ना करें, मेडिसिन आप मस्ट यूज़ करें, आप डॉक्टर को विज़िट करें। लेकिन मेडिसिन के साथ अगर आप ये घर में बच्चे के लिए ट्रीटमेंट करते हैं तो उसको बहुत जल्दी रिलीफ़ मिलता है। बहुत जल्दी बेबी जो है ना वो रिलैक्स फ़ील करता है। जब छोटे बेबीज़ को जब फ्लू लगता है या फ़ीवर होता है तो बेबी जो है वो बहुत अनकंफर्टेबल होता है, और बहुत ज़्यादा ख़ास तौर पर रात को बेबी जो है वो सो नहीं पाता। तो यहाँ पे जो टिप्स मैं अपने बेबी के लिए यूज़ करती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। मैं यहाँ पे वुडवर्ड्स का बेबी चेस्ट रब यूज़ कर रही हूँ। आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, आप विक्स भी यूज़ कर सकते हैं। आपने बेबी की चेस्ट पे इसको अच्छी तरह से रब करना है। इसके बेनिफिट्स ये होंगे, ये बेबी की चेस्ट को वार्म करेगा रात को, और बेबी को जो है ना वो सांस लेने में इजी फील होगा। बेबी आसानी से सांस लेगा, क्योंकि जब फ्लू लगता है बच्चे को तो बच्चा सांस जो है ना वो उसकी नोज़ बंद होती है, और वो सांस जो है वो मुश्किल से लेता है। तो ये बेबी की चेस्ट को वार्म करेगा, इससे बेबी को सांस लेने में जो है ना वो इजी रहेगा। इसके अलावा आपने अराउंड नेक एरिया बेबी को अच्छे से इसको बेबी की नेक पे अच्छे तरीके से लगा देना है। और इस सेकंड टिप जो मैं आपको बताने लगी हूँ वो ये है कि आपने बेबी की बैक पे भी इसको अच्छे तरीके से रब करना है। अच्छे तरीके से आपने बेबी की बैक पे इसको अब जो थर्ड टिप मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ वो ये है कि आपने घी ले लेना है। नॉर्मल घी जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं, आपने उसको हल्का गरम कर लेना है। बहुत ज़्यादा आपने उसको गरम नहीं करना। आपने हल्का गरम करके बेबी की जॉ लाइन पे, बेबी की नोज़ पे और इन एरियाज़ में जो है ना आपने घी लगा देना है। हल्का सा मसाज कर देना है घी का। ये भी जो है ना फ्लू से रिलीफ़ का जो है ना एक टिप है। आप इसको लाज़मी ट्राई करें। आप देखें कि बेबी को जो है ना इससे कितनी जल्दी रिलीफ़ मिलता है। और थर्ड अ, थर्ड नहीं, फोर्थ टिप ये है कि आपने बेबी को एक साइड पे लिटाना है। आपने बेबी को सीधा बिल्कुल भी नहीं लिटाना, क्योंकि अगर आप बेबी को सीधा लिटाएंगे तो बेबी को जो है वो सांस लेने में डिफ़िकल्ट फ़ील होगा, बेबी आसानी से सो नहीं पाएगा। आपने बेबी को साइड पे लिटाना है। ये थी कुछ टिप्स जो मैंने आपके साथ शेयर की। अगर आप अपने बेबी के लिए ये टिप्स करते हो तो आप मेरे साथ फ़ीडबैक लाज़मी शेयर करें। और ये था मेरा आज का छोटा सा व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और दुआ में याद रखिएगा। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।